नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका घर का वैद्य। आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वह है खांसी पर। जी हाँ, खांसी एक ऐसी बीमारी है जो हर कभी, हर कहीं, हर किसी की फैमिली में किसी ना किसी को होती रहती है। और खांसी का इलाज ज़्यादातर एलोपैथिक में जल्द से जल्द क्यूर होने जैसा नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको ऐसे घरेलू, आयुर्वेदिक और रामबाण इलाज बताने वाला हूँ खांसी पर। जी हाँ, जिसके ज़रिए पूरा खांसी आपका जड़ से खत्म होगा, भले ही फिर वो खांसी आपकी 2 दिन की हो, 2 साल की हो या 20 साल की हो। जी हाँ, तो इतना ज़बरदस्त बेहतरीन घरेलू नुस्खा आयुर्वेदिक इलाज मैं आपको बताने वाला हूँ, जो राजू दीक्षित जी ने बताया है और अनेक प्राचीन ऋषि मुनियों ने बताया है। ऐसा जो जिससे आपकी खांसी जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। केवल बहेड़े का छिलका मुंह में रखकर चूसने से खांसी बंद हो जाती है। 20 ग्राम घी में 10 ग्राम गुड़ मिलाकर खिलाने से सूखी खांसी दूर हो जाती है। तेल सरसों का 10 ग्राम में गुड़ 10 ग्राम को खूब अच्छी तरह मिलाकर 21 दिन खिलाने से खांसी और हर प्रकार का दमा दूर हो जाता है, यानी कि अस्थमा। गर्म दूध 400 ग्राम में 100 ग्राम गर्मा गर्म जलेबी डालकर खिलाने से सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ, जो ड्राई कफ होता है वो सूखी खांसी जड़ से नष्ट हो जाती है। तो देखिए कितना सरल, सहज, प्राचीन घरेलू नुस्खे, यहाँ आयुर्वेदिक नुस्खे हैं जो प्राचीन ऋषि मुनि और राजू दीक्षित जी ने यहाँ पर बताया है। तो यहाँ पर और आगे बहुत सारे हैं, आपको बताने जा रहा हूँ। और इसका भाग 1 है, इसका भाग 2 भी आएगा। तो यहाँ पर वीडियो काफ़ी लंबा ना हो, तो इसलिए मैंने भाग 1 बनाया है, भाग 2 भी बनाने के आगे कोशिश करूँगा। दिन में 3 से 4 बार गोदा पर सरसों का तेल चुपड़ने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। 10 ग्राम गेहूं को 250 ग्राम पानी में औटाएं। जब 70 ग्राम पानी रह जाए तब इसमें 1 ग्राम नमक मिलाकर और छानकर रोगी को पिला दे। 5-7 दिन में ही हर प्रकार की खांसी को आराम आ जाता है। शहद 10 ग्राम में सौंठ 2 ग्राम और काली मिर्च 1 ग्राम का बारीक चूर्ण मिलाकर प्रातः सायंकाल चटाने से बलगमी यानी कि कफ वाली खांसी दूर होती है। काली मिर्च 50 ग्राम लेकर अत्यंत बारीक पीस ले। इसमें 200 ग्राम गुड़ मिलाकर आधा ग्राम की गोलियां बना ले। इन गोलियों का सेवन करने दिन में 3-4 गोली चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर हो जाती है। मदार यानी कि आग के 4-5 सूखे पत्तों को जला ले। देखिए, मदार जो आंख जिसे कहते हैं, आंख भी कहते हैं, उसके सूखे पत्तों को 4-5 को लेकर उसकी राख को पानी में भिगो दे। रात भर पानी में भिगने दे, प्रात छानकर पिला दे। खांसी को नष्ट करने के लिए अचूक एवं चमत्कारी दवा है। पिपली के 2 ग्राम चूर्ण को शहद में मिलाकर रात्रि में चटाने से, यानी कि सोने से पहले चटाए, सूखी खांसी दूर हो जाती है। छोटी पीपल 1 ग्राम को 6 ग्राम शहद में मिलाकर प्रातः सायंकाल चटाने से बलगमी खांसी दूर हो जाती है। लियसोडिया 14 दिन जौकेटे करके रात्रि में 250 ग्राम पानी में भिगा दे। प्रातः इस पानी को औटाए। जब 75 ग्राम पानी रह जाए तब उतार कर ले। कुछ ठंडा होने पर छानकर और मिश्री मिलाकर गुनगुना पानी पिला दे। इससे भी आपकी खांसी पूरा जड़ से समाप्त हो जाएगी। और ये सब जो भी औषधियाँ मैंने आपको बताया है, ये सब घरेलू औषधियाँ है, आयुर्वेदिक औषधियाँ जो खांसी को जड़ से समाप्त कर देगी। ये भाग 1 था, भाग 2 अगले वीडियो में मिलेगा। धन्यवाद।